जरूर यह रही एक प्यारी बच्चों की कहानी, किड्स कहानी 10 गिलहरी और जादुई बीज। एक बार की बात है, एक हरे भरे जंगल में एक नन्ही गिलहरी रहती थी। उसका नाम चिंकी था। चिंकी बहुत चंचल और होशियार थी, पर उसे एक चीज की बहुत आदत थी। उसे हर चीज जल्दी चाहिए होती थी। एक दिन चिंकी को जंगल में एक चमकता हुआ बीज मिला। वह बहुत खुश हुई और बोली, वाह, अगर मैं इसे बो दूं तो शायद पेड़ उगेगा और मुझे ढेर सारे मेवे मिलेंगे। उसने बीज मिट्टी में बो दिया और बोली, अब बस कल सुबह तक बड़ा पेड़ तैयार मिल जाएगा। अगले दिन जब चिंकी वहां गई तो उसने देखा बीज जमीन में वैसे का वैसा ही पड़ा है। वह गुस्से में बोली, ये तो बहुत आलसी बीज है। तभी पास से एक बूढ़ा कछुआ गुजरा। उसने हंसकर कहा, चिंकी, हर चीज को समय लगता है। अगर तू रोज इस बीज को पानी देगी और प्यार करेगी तभी ये पेड़ बनेगा। चिंकी ने सोचा और तय किया कि वह धैर्य रखेगी। दिन बीते, हफ्ते बीते और एक दिन बीज से एक छोटा हरा पौधा निकला। चिंकी खुशी से झूम उठी। कई महीनों बाद वही पौधा बड़ा होकर एक मेवों से लदा पेड़ बन गया। अब चिंकी हर दिन अपने दोस्तों को मेवे खिलाती और कहती, धैर्य का फल हमेशा मीठा होता है। क्या आप चाहेंगे कि मैं आपको एक और कहानी सुनाऊं? एक और मजेदार जानवरों की कहानी 2 राजा रानी की कहानी 3। कोई शिक्षाप्रद कहानी कौन सी सुनना चाहेंगे? जरूर यह रही एक प्यारी बच्चों की कहानी, किड्स कहानी 10 गिलहरी और जादुई बीज। एक बार की बात है, एक हरे भरे जंगल में एक नन्ही गिलहरी रहती थी। उसका नाम चिंकी था। चिंकी बहुत चंचल और होशियार थी, पर उसे एक चीज की बहुत आदत थी। उसे हर चीज जल्दी चाहिए होती थी। एक दिन चिंकी को जंगल में एक चमकता हुआ बीज मिला। वह बहुत खुश हुई और बोली, वाह, अगर मैं इसे बो दूं तो शायद पेड़ उगेगा और मुझे ढेर सारे मेवे मिलेंगे। उसने बीज मिट्टी में बो दिया और बोली, अब बस कल सुबह तक बड़ा पेड़ तैयार मिल जाएगा। अगले दिन जब चिंकी वहां गई तो उसने देखा बीज जमीन में वैसे का वैसा ही पड़ा है। वह गुस्से में बोली, ये तो बहुत आलसी बीज है। तभी पास से एक बूढ़ा कछुआ गुजरा। उसने हंसकर कहा, चिंकी, हर चीज को समय लगता है। अगर तू रोज इस बीज को पानी देगी और प्यार करेगी तभी ये पेड़ बनेगा। चिंकी ने सोचा और तय किया कि वह धैर्य रखेगी। दिन बीते, हफ्ते बीते और एक दिन बीज से एक छोटा हरा पौधा निकला। चिंकी खुशी से झूम उठी। कई महीनों बाद वही पौधा बड़ा होकर